अस्थमा अवलेह के फायदे। अस्थमा दमा सांस से जुड़ी बीमारी है। सांस की नली में सूजन या संकुचन होने के चलते मरीज को सांस लेने में तकलीफ होती है। फेफड़ों पर दबाव व सांस फूलने लगती है। खांसी व सीने में जकड़न के साथ ही सोते वक्त घर्र घर्र की आवाज भी आती है। अस्थमा किसी भी उम्र में हो सकती है। कई दिनों तक जुकाम, खांसी या सांस लेने में दिक्कत की वजह से संक्रमण होता है। शरीर जब बार बार एलर्जी वाली चीजों से संपर्क में आता है तो अस्थमा का अटैक होता है। अस्थमा के प्रभाव को भी कई घरेलू उपचार के जरिए कम किया जा सकता है। इसके साथ आयुर्वेद में भी इसका इलाज संभव है। ऐसे ही एक दवा है जिसका नाम है अस्थमा अवलेह। अस्थमा अवलेह कैसे काटी है काम, जो काफी कारगर मानी गई है। अस्थमा अवलेह अवस्था अवलेह की बात करें तो इसे श्वास रोगों में अत्यंत लाभकारी माना गया है। इसमें कई सारी ऐसी जड़ी बूटियां मिलाकर बनाई जाती हैं जो अस्थमा और सांस संबंधी समस्याओं से बचाने में मदद करती हैं। कैसे करें इस्तेमाल? हाउ टू यूज अवस्था अवलेह। अस्थमा मरीजों को एक अस्थमा अवलेह को गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करने की सलाह दी जाती है। इसके लिए 1 चम्मच अस्थमा अवलेह को गुनगुने पानी में मिलाकर पीने से फायदा होगा। इसका इस्तेमाल बच्चे और बड़े दोनों ही कर सकते हैं। इसके साथ ही इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं बताया गया है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।